आज हम बनाने जा रहे हैं सर्दी जुकाम के लिए घरेलू नुस्खा। यह सर्दियों में बहुत ही लाभदायक है। इसको रात को पी के सोने से सुबह एकदम फ्रेश हो जाता है इंसान और उससे जुकाम कम हो जाती है। इसके लिए हमने सबसे पहले एक गिलास गर्म पानी किया है। अब उसमें हम अदरक कूट करके एकदम बारीक कूट करके उसको हम डाल रहे हैं। अब अदरक को हम थोड़ी बॉईल होने देंगे। अब हम इसमें मिलाएंगे सौंठ और काली मिर्च का पाउडर। ये हमने मिलाना है 1/2 टी स्पून। अब हम इसमें मिलाएंगे तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते शरीर में गर्मी प्रदान करते हैं और ये हमें ठंड से बचाते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे अजवाइन। अजवाइन की तासीर भी गर्म होती है, ये बहुत शरीर के लिए बहुत ही हेल्दी होती है। अब हम इसमें मिलाएंगे हल्दी 1/2 टी स्पून। हल्दी तो वैसे भी सर्दियों से बचने के लिए बहुत ही अच्छा उपाय है। अब हम इन्हें बॉईल होने देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। ये हम हमारे टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, जैसा हमारा टेस्ट है वैसे। और काला नमक ब्लैक सॉल्ट, ये काला नमक डाला है मैंने। अब हम इसमें 2 चम्मच शक्कर डालेंगे। शक्कर से मिठास आने से ये हमें स्ट्रॉन्ग भी रखता है। और अब हम इसे बॉईल होने देंगे। कम से कम हम इसे 10 मिनट तक पकाएंगे, जिससे इन सब चीज़ों का पूरा रस आ जाए। 10 मिनट तक उबालना है हमें इसे। ये देखिए, अब हमने ये हमारी उबल करके तैयार हो गई है। अब हम इसे छान लेंगे। ये देखिए, हमारा सर्दियों में पिए जाने वाला काढ़ा तैयार है।